खबर अंबाला से है, जहां सर्द मौसम की शुरुआत से ही मैदानी इलाकों में छाए घने कोहरे का कहर जारी है। कोहरे और ठंड के कारण जनजीवन पूरी तरह से थम गया है। कोहरे के कारण सड़क के साथ साथ रेल यातायात भी ठप पड़ गया है। लगभग 2 दर्जन से अधिक ट्रेनें अब अपने तय समय से 60 मिनट से 14 घंटे देरी से चल रही हैं। ऐसे में रेल प्रशासन ने 5 पैसेंजर ट्रेन को काफी दिनों तक रद्द किया है। डीआरएम का कहना है कि जो ट्रेन काफी लेट रहती है या ज्यादा लेट हो जाती है, उन्हें रद्द करना पड़ता है और यात्रियों को देरी से चलने वाली ट्रेन को सटीक जानकारी मिले, इसकी व्यवस्था भी की जा रही है। ऐसे में एक तरफ रेलवे स्टेशन पर यात्री ठंड में सिकुड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो दूसरी ओर सर्द हवाओं से बचने के लिए कई लोग अलाव का सहारा भी लेते दिखाई दिए। अंबाला से बिहार जा रहा हूँ जी। दिक्कत ये है जी, गाड़ी भी लेट है, इतनी धूल पड़ रही है, परेशानी का सामना करना पड़ा। अब बस से भी नहीं जा सकता हूँ, ना ट्रेन से जा। ट्रेन तो एनसीआर में फोक के कारण गाड़ियाँ जो हैं वो लेट काफ़ी चल रही हैं। यहाँ पे गाड़ी 3152 जो है ये शियालदा से जम्मू तवी से शियालदा जाती है, 6 घंटे लेट चल रही है। 2312 कालका से हावड़ा जाती है, ये 10.5 घंटे लेट है। और अब में भी ट्रेनें मतलब कि 10-12 घंटे लेट चल रही हैं। मैक्सिमम 24-25 गाड़ियाँ हैं जो यहाँ से लेट चल रही हैं। 26-27 गाड़ियाँ जो हैं वो कंटिन्यूशन में लेट चल रही हैं। 6 से कोई 3 घंटे से 8 घंटे या 10 घंटे के करीब लेट चल रही हैं। यात्रियों को इंक्वायरी पे वेल इन टाइम अनाउंस कर देते हैं। अनाउंसमेंट भी चल रही है, अनाउंसमेंट सिस्टम भी चल रहा है और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से भी बता